मैं इसलिए बुरी हूँ क्योंकि मैं एक बेटी हूँ। सब कुछ दफन करती गई सीने में सोचकर, किसी की बेबसी, किसी का मान सम्मान तो किसी की इज्जत। रोती बहुत थी पर आंसू समुद्र को भर देते थे और आवाज इतनी गहरी जो कहीं समुद्र की गहराइयों में दफन हो जाती थी। सोचा था कि ये निस्वार्थ प्रेम है, पर क्या पता था ये तो सिर्फ स्वार्थी प्रेम है। मैं इसलिए बुरी हूँ क्योंकि मैं एक बेटी हूँ। ऐसा जाल जिसमें मैं उलझ कर रह गई, माना किस्मत ने जाल बिछाया है, पर क्या पता था ये तो अपनों का बिछाया जाल था। हर किसी ने अपने दिमाग से रिश्तों में खेला और मैं चली थी उन दिमाग के रिश्तों को मिलवाने। क्या पता था खुद ही कीचड़ में लपेट दी जाऊंगी। जब अत्याचार को ना कहा, जब किसी की रखेल, किसी के पैरों की जूती बनना स्वीकार ना किया, फिर भी झेलना पड़ा बहुत कुछ सिर्फ अपनों के स्वार्थ, झूठे मान सम्मान के लिए। जब अपनों ने चाहा वो किया, मैं तो सिर्फ कठपुतली की तरह नाचती रही, समझ ना पाई सबके स्वार्थों को। क्यों इतनी लंबे समय तक अत्याचार को सहलवाया? क्योंकि अब बारी उनके एक और स्वार्थ को पूरा करने की थी। अब उनकी एक और स्वार्थ को पूरा करने की थी। लगा आजादी मिल गई, अपने अब और अपने लगने लगे। उनके प्रेम में अंधी सी थी। सोचा ये मुझे जानते हैं, मुझे पहचानते हैं, मुझसे प्यार करते हैं। हर पल उनके बारे में सोचना कि कैसे उन्हें और खुशियां दूं। लेकिन जीवन में हमेशा खालीपन सा रहा, क्योंकि जब एक तरफ रिश्ते दिमाग से निभाए जाते हैं तो वो महक नहीं पहुंच पाती जो दिल से रिश्ते निभाए जाते हैं तब आती है। बहुत चीजें हैं ब्याह करने को, पर ब्याह नहीं होती कुछ बातें। अब आता है नया मोड़, बारी आती है खुद की खुशियों मांगने की। फिर आ जाती है आड़े वही समाज जिसने इतने समय तक पहले मुझे बहुत कुछ दिलवाया। अब पता चलता है अपनों का, बस इतना पता चला कि अपनों ने ही सिखाया कि कोई अपना नहीं होता। और दूसरी तरफ एक नई जिंदगी और एक नई सुनहरी किरण मिली। इस किरण की रोशनी इतनी जिसकी कभी सपने में भी कामना नहीं की थी।